आखिर ऐसा क्या है अमेज़न जंगल में जहाँ पर जाने से सब डरते हैं। ये जंगल दुनिया का सबसे बड़ा और खतरनाक जंगल है। ये इतना बड़ा है कि इसमें यूके जैसे 23 देश समा सकते हैं। ये जंगल 54 लाख स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है। अमेज़न जंगल जितना बड़ा है उतना ही खतरनाक और डरावना भी है, क्योंकि यहाँ पर दुनिया का सबसे खतरनाक सांप ग्रीन एनाकोंडा पाया जाता है। यहाँ पर ऐसे अजीबोगरीब प्रकार के जीव पाए जाते हैं जिनके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को